ये सादकाबाद है जी। सादकाबाद से निकल रहे हैं हम लोग और टुवर्ड्स भावलपुर मुल्तान। ये सादकाबाद है, इसकी आउटर आबादी है। यहाँ से ट्रेन निकली है अभी और ये अभी हम आज व्लॉग जो है इंशाल्लाह बनाएंगे। ये इसका पहला व्लॉग। फसल है, गन्ना है, ये शुगर बनती है। शुगर कैन है, ये इससे शुगर बनती है। माशाल्लाह दरख्त देखें कैसे हरे भरे हैं। यहाँ पर हरियाली है, खेत हरे भरे हैं, खेतों में अच्छी फसलें खड़ी हैं। ये भी गन्ना है, ये वाला ये गन्ना है, गन्ने की फसल है। सुबह के तकरीबन 8:30 बजे और सूरज की धूप इतनी तेज़ नहीं है। बहुत अच्छा मौसम है यहाँ पे सादकाबाद और इसकी सराउंडिंग्स में। इसकी सराउंडिंग में जो शहर हैं वो रहीमयार खान है। इससे आगे रहीमयार खान काफ़ी बड़ा शहर है और ये सादकाबाद उसी की तहसील है। देखिए ये भी फसलें हैं यहाँ पे। ये भी गन्ने की फसल है। ये भी गन्ना की फसल अभी तैयार तो नहीं हुई है, लेकिन अच्छी बढ़ोतरी हो रही है उसकी, बढ़ रही है फसल। और फिर जैसे ये पक जाएगी तो इसको में से फिर ये फैक्ट्रियों को दे दिया जाएगा गन्ना, शुगर फैक्ट्रियों को, और वहाँ से फिर शुगर बनेगी, इसकी चीनी बनेगी। ये सारा गन्ना ही है, गन्ने की फसल है ये सारी।